ऊपर है यहाँ ये जगह मुझे जो भी मैक्सिमम फ्रंट साइड इसमें तो खिंचाव है, टांगे तो आपकी बिल्कुल फ्री हैं। ये एक तो ऐसा होता है कि हम उसको मूव करते हैं तो वो इसमें सख्त खिंचाव, पट्टों के अंदर खिंचाव, और ये जो है ना हिल के अंदर भी होता है और पीढ़ियों के अंदर भी होता है। ओके अस्सलाम। समझने वाला समझे तो अच्छी बात है। यहाँ रखिए अस्सलाम, यहाँ मजबूत आइए आवाज़ नहीं आ रही। बाकी जो थोड़ा बहुत फेस आया मैं उसको कोई बात नहीं। आपका एडजस्टमेंट हुई है ऑलरेडी। इसकी नई एडजस्टमेंट होती है ना तो पहली दफ़ा उसके लिए बड़ा काफ़ी हाँ कई बार मैं ऐसे आवाज़ नहीं निकाल सकता। मूव करें इसको, पहले तो उसको सबक सीधा रखें, स्ट्रेट ले लें, ले लें, ले लें, ले लें। कोई प्रॉब्लम फील हो रही है इस जगह पे खिंचाओ, ठीक है ठीक है। अब मैं इसकी ये खिंचाओ, अब ऐसे है कि मसल जैसे फ्रिज के अंदर कोई चीज़ अकड़ाहट नहीं कर जाती। मौसम हो रहा है कूल, मसल्स के अंदर ब्लड सर्कुलेशन नहीं जा रही थी, वो अकड़ाहट कर गई है। जैसे फ्रिज के अंदर हमने गोश्त रखा है तो पहले तो वो नरम था और जब वो हुआ तो वो अकड़ गया। ठीक है, इसको उठाएं। एक्सरसाइजेस करनी है 2-3 एक्सरसाइजेज आपको बता रहा हूँ लोअर बैक के जो है प्रॉब्लम के लिए और लेग्स के अंदर जो क्रैम्प्स पड़ जाते हैं उसके लिए। ठीक है, उसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपने इन दोनों पाँवों को फोल्ड करना है। फोल्ड करें, दोनों हाथ ले आए दोनों हाथ नहीं, फोल्ड करें, यहाँ से पकड़ें, ले सब 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 फिर छोड़ दें। ठीक है, फिर लंबे सांस लेने, लंबा रहेगा, लंबा कर दोनों लेग्स को लंबा कर। फिर ये 10 टाइम करना है एक दफ़ा में, 10 दफ़ा ये एक्सरसाइज करनी है, बार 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 बार। ठीक है, इसके अंदर आपके जो ये लेग्स के अंदर मसल्स के अंदर जो खिंचाव होगा वो रिलीज हो जाएगा, स्ट्रेच होगा। समझ आ गई है। नंबर 2 एक्सरसाइज, दोनों पाँव दोनों से आना, फिर खड़े करें घुटने। ठीक है, अब आपने दोनों हाथ दोनों साइडों के ऊपर रख दें। ठीक है, 1 2 3 देखिए साइडों पर खींचा हुआ है ना, 4 5 या खुद करें रख दें दोनों हाथ साइडों पर। अच्छा, जब उस साइड पे जा रहे हैं तो फिर यहाँ से मजबूत, जब इस साइड पे आ रहे हैं तो वहाँ से मजबूत।
एक साइड आपको मजबूत करनी पड़ेगी। ठीक हो गया? करके देखें खुद। ओके, समझ गए दूसरी एक्सरसाइज। अब तीसरी एक्सरसाइज अब आपने ऐसे करनी है कि इस पाँव को यहाँ रखेंगे। ठीक हो गया? हाथ में यहाँ और यहाँ, ठीक ना? इधर ले, इसके नीचे ले इंसान से। हाँ, मजबूत यहाँ घुटने तक, ये हाँ पकड़ो। ठीक है? अब इसको हाँ दोनों को लॉक लगाएं, दोनों हाथों को एक दूसरे के अंदर लॉक लगाएं। अब इसको स्ट्रेच करें जितने तक हो सकते हैं, 10 टाइम, ताकि जब जाना 10 सेकंड तक जो है ना काउंट डाउन करना है, और 10 दफ़ा ये एक्सरसाइज, एक दफ़ा इधर। अब इसके नीचे हाँ ये, अब आप ये राइट पोजीशन। ओके, समझ में? ये 10 दफ़ा एक्सरसाइज करनी है। इसके अलावा दोनों से है ना एक थर्ड एक्सरसाइज है। अब दोनों टांगें लंबी कर दें। अब आप एक्सरसाइज कर रहे हैं, जो इंसान है इस काम को थोड़ा सा टर्न करें, इसके नीचे हाथ ले आए दोनों। हाँ, अब इसको एक खास एंगल तक यहाँ तक ले जाएं और इसको सीधा खड़ा करें। स्टार्ट में ये थोड़ा मुश्किल है सीधा खड़ा करने की। ओके, ये एक्सरसाइजेस फॉलो करनी है, क्योंकि आपका लोअर वाला जो हिस्सा है लेग्स वाला, उसके अंदर वीकनेस मौजूद, कमजोरी है। ये फिट हो रहे हैं ना, झटके लगे हैं, कमजोरी। समझ गए? ओके।